बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है कि आप सबको खुश रखे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो ये टोयोटा वेट्स गाड़ी है, इसमें एक प्रॉब्लम है कि ये स्टार्ट नहीं हो रही। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर गाड़ी स्टार्ट ना हो और आपने कैसे पहचानना है बगैर स्कैनर के। स्कैनर की कोड भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन सबसे पहले जो तजुर्बे के साथ आपने पहचानना है कि ये मसला किस वजह से आ रही है। तो ये जो गाड़ी है, ये इसमें मसला ये है कि ये गाड़ी आप जब स्लप मारते हो तो स्लप लेती है, और ऐसा फील होता है कि गाड़ी स्टार्ट होने वाली है और फिर दोबारा जो है वो स्टार्ट नहीं होती। मतलब ये है कि जब आप गाड़ी को स्लप मारते हो तो गाड़ी स्टार्ट होने में आ जाती है, दोबारा फिर जो है वो स्टार्ट नहीं होती। इसका मतलब ये हुआ कि गाड़ी जो है वो फ्लूइड हो रही है। जब आपकी गाड़ी फ्लूइड हो तो आपने समझ जाना है कि ये कैमशाफ्ट सेंसर जो है उसमें मसला है। क्योंकि कैमशाफ्ट सेंसर का काम यही है कि जब वो एसएम को सिग्नल भेजता है कि अभी कौन-सा पिस्टन ऊपर है, उसमें फ्यूल भेजना है, और कौन-सा जो है वो नीचे उसमें स्पार्क भेजना है। ये इसका काम है। ये जो पिस्टन जब ऊपर होता है तो एसएम को पता चल जाता है, तो वो फिर बारी-बारी हर सिलेंडर को फ्यूल प्रोवाइड करता है। तो जब ये सेंसर ख़राब हो, ये अपना काम नहीं करता, तो एसएम जो है वो अपनी मर्ज़ी से फ्यूल भेजता है, जिससे गाड़ी जो है वो फ्लूइड हो जाती है। अभी मैं आपको इस वीडियो में इस की ख़राबी से अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये क्या मसला कर रही है। तो दोस्तों, जैसे कि आपने देखा गाड़ी क्रैंक कर रही थी और ऐसा फ़ील हो रहा था कि गाड़ी स्टार्ट होने वाली है। तो ये जो है, अगर आप प्लग निकालेंगे तो ये आपकी गाड़ी जो है ये फ्लूइड होगी। तो इसका मतलब ये है कि आपका कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर जो है वो सही काम नहीं कर रहा। अभी अगर आप स्कैन करेंगे तो इससे FE0340 ये कोड स्कैनर पे आएगी। FE0340 ये कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर बेड कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर की कोड है। और अगर आप इसको मैनुअली चेक करेंगे टेस्टर की मदद से, जैसे कि मैंने पहली वीडियो में आपको बताया कि टेस्टर की मदद से कैसे अपने गाड़ी स्कैन करनी है। तो जैसे जैसे आप स्कैन करेंगे तो आपको सामने 12 कोड आएगा। 12 कोड कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर का है। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो इंजन है यहाँ पर ये कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर लगा है। ये एक इसकी ब्लैक वायर है, इसकी वाइट वायर है। ये जो इसकी पहली ब्लैक वायर है, ये कंप्यूटर की बड़ी ग्रिप में 99 नंबर पिन से आती है, और जो इसकी वाइट वायर है 2 नंबर है, वो कंप्यूटर में बड़ी ग्रिप से जो 121 नंबर पिन है वहाँ से आती है। सबसे पहले आपने इसकी कनेक्टिविटी चेक करनी है कि इसकी वायर चेक करनी है कि ये कहीं रास्ते में कटी ना हो। तो इसलिए आपने मल्टीमीटर या किसी भी ज़रिए से आपने इसकी कनेक्टिविटी चेक करनी है। इसकी कनेक्टिविटी बिल्कुल ठीक है। इसकी जो सेंसर है उसमें मसला है, हमने कनेक्टिविटी चेक कर ली कंप्यूटर तक, इसकी वायर दोनों जो है कंप्यूटर तक सही सलामत है। तो अब हम इसकी जो कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर है इसे बाहर निकाल के आपको दिखाते हैं, और इसे फिर चेंज करेंगे हम। तो दोस्तों, ये टोयोटा वेट्स की कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर है, ये आपको दिखाई दे रही है। अब हम इस सेंसर को जो है चेंज करेंगे, फिर आपको दिखाएँगे इंशाल्लाह कि मसला हल हुआ या नहीं। पहले आप ये सेंसर, और मैंने जैसे कि आपको बताया, अगर ये सेंसर ख़राब हो तो आपकी गाड़ी जो है वो फ्लूइड होगी और स्टार्ट नहीं। अगर आप गाड़ी की प्लग्स खोलेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये गाड़ी जो है ये फ्लूइड हो रही है। अगर इस सेंसर की ग्रिप भी ना लगी हो, मतलब ग्रिप आपने उतारी हो और वो आपसे रह गई हो, या इसका कोई पिन ग्रिप से निकल गया हो, तब भी आपकी गाड़ी जो है वो फ्लूइड होगी। आपको लगेगा कि हमारी गाड़ी में जो है वो स्टार्ट नहीं होगी, तो वो फ्लूइड होगी। अभी हम इसको इनमें से एक सेंसर जो है वो लगा के आपको दिखाएँगे कि इस का मसला हल होता है कि नहीं। तो चलिए, लगाने के बाद आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा गाड़ी एक ही सरफ मारने से स्टार्ट हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसका जो मसला है वो ख़त्म हो गया है। इसमें चिकलाइट भी नहीं आ रही है, और
انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے یہ جو کیم شافٹ پوزیشن سینسر ہوتا ہے یہ کیا کام کرتا ہے، اور اس کی مکمل خرابی سے کون سی پرابلم گاڑی میں آتے ہے، یا یہ جب صحیح کام نہیں کرتا تو گاڑی میں کون کون سی پرابلم آتی ہے انشاءاللہ۔ ابھی تک جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل کے آئیکن کو دبائے تاکہ میرے ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے، اور جن دوستوں نے اس چینل کو سبسکرائب کیا ہے ان کا بہت بہت شکریہ۔